आदाब। आज जो नज़्म मैं पढ़ने जा रही हूँ वो गुलजार साहब की सिग्नेचर नज़मों से काफ़ी अलग है। आई डोंट नो, आई हैव सम पेंशेंट फॉर दिस लेसर नोन नज़म्स, बिकॉज जब भी हम ख़ासतौर से नशस्त में पढ़ते हैं तो इट्स एन अपॉर्चुनिटी फॉर एस टू एक्सप्लोर व्हाट वी हैव नॉट एक्सप्लोर्ड हिदर टू। अच्छी नज़में तो गुलजार ऐसे हैं कि उनको रोज़ ही लगभग पढ़ लेते हैं हम, मतलब आई कैन नॉट डू विदाउट रीडिंग अ फ्यू पोएम्स एवरी डे। सो गुलजार भी काफ़ी रिकरिंग है मेरी अपने शेड्यूल में। तो एक ऐसी नज़म देखी मैंने सिद्धार्थ की एक रात। गुलजार की सबसे ब्यूटीफुल बात है उनके वर्ड्स, ही प्लेज विद सिम्बल्स, ही प्लेज विद मेटाफर्स, पर्सोनिफिकेशंस, तो इसलिए उनकी नज़म के बीच में कुछ इंटरप्रटेशन देना इज़ लाइक प्लेइंग, इज़ लाइक मारिंग द ब्यूटी ऑफ द पोएम, सो आई विल नॉट डू दैट। लेकिन सिद्धार्थ की एक रात बहुत फिलोसफिकल पोएम इसलिए है कि वो उस रात की बात करता है जब सिद्धार्थ यानी जो लेटर चल के गौतम बुद्धा हुए वो उस रात क्या फील कर रहे हैं। मोस्ट ऑफ अस नो द स्टोरी ऑफ सिद्धार्थ गोइंग ऑन टू बिकम द एनलाइटन गौतम बुद्धा, बट जस्ट टू एज अ रिमाइंडर that Siddharth was born in a very wealthy kingly family of his father was king Shuddhodhan, and when he was born the astrologers said that your son can only become a great king if he is not pained by the miseries of the world. So king Shuddhodhan made it a point that he was not at all exposed to the miseries of the world. But later when Siddharth grew up and he thought that he wanted to, one day he said that he wanted to go out and see the world, Shuddhodhan tried his best but he was not able to stop him, so he just let him go. So he went with one of his servants or the Sarthi, his name was Channa, and the first day he saw an old man. Now Siddharth has never seen this, he has been kept away from all these miseries of the world knowingly because of the prediction by the astrologer. So he sees an old man and he asks his servant, and Channa tells him that this happens, you know, old age comes and people become like this. And he's a poor old man lying on the street. Siddharth is very moved. He comes back and he cannot sleep. He's very, very disturbed. Later he goes for the second trip and this time he sees a diseased man. Now the diseased man is just lying there beside a building and is twitching, he's hugging himself and he wants to go and touch him, but Channa tells him you should not touch him otherwise you'll also become sick. So maybe he has tuberculosis or something which is like an infectious disease. Siddharth is all the more disturbed when he comes back. The third time when he again insists, the father tries to stop but now he knows he cannot fight destiny. So he lets Siddharth go. This time Siddharth sees a person who has died and has been carried on a flat board and then he is put on a burning pyre of wood and they burn him. So he asks about it, he does not know what death is, he has been kept away from all that. So this, the person tells, the servant tells that, you know, this is death and this everybody has to go through in life, and so he has been put on that. When Siddharth came back, the thought which came again and again to him was about human suffering. What is the most beautiful and unique part about Siddharth and when he went on to become Gautam Buddha is that his search is not about God. His search is not about the concept of soul. The search of Siddhartha is about human suffering and to find a way out of this suffering by living in this world, not by leaving this world. So this particular poem talks of that particular night when he is perturbed by all these three miseries. It does not say that he is going to leave the house. But the poem only talks about how he is disturbed. Obviously, the level of the disturbance tells us that why he left later for the enlightenment process that he went on to become Gautam Buddha. So I'll read the poem for you. Siddharth ki ek raat. Koi patta bhi nahi hilta, na pardon mein hai jumbish, phir bhi kaano mein bahut tez hawaon ki sada hai. Koi patta bhi nahi hilta, न पर्दों में है जुम्बिश, फिर भी कानों में बहुत तेज हवाओं की सदा है. कितने ऊंचे हैं ये मेहराब महल के, कितने ऊंचे हैं ये मेहराब महल के, और मेहराबों से ऊंचा वो सितारों से भरा थाल फलक का, और मेहराबों से ऊंचा वो सितारों से भरा थाल फलक का. कितना छोटा है मेरा कद, कितना छोटा है मेरा कद, फर्श पर जैसे किसी हर्फ से एक नुक्ता गिरा हो, फर्श पर जैसे किसी हर्फ से एक नुक्ता गिरा हो.
सैकड़ों समतों में भटका हुआ मन ठहरे जरा, दिन धड़कता है तो बस दौड़ती चापों की सदा आती है, दिल धड़कता है तो बस दौड़ती चापों की सदा आती है, रोशनी बंद भी कर देने से क्या होगा अंधेरा, रोशनी बंद भी कर देने से क्या होगा अंधेरा, सिर्फ आंखें ही नहीं देख सकेंगी ये चौगर्दा। मैं अगर कानों में कुछ ठूंस भी लूं, मैं अगर कानों में कुछ ठूंस भी लूं, रोशनी चिंता की तो जहन से अब बुझ नहीं सकती, रोशनी चिंता की तो जहन से अब बुझ नहीं सकती, खुदकशी एक अंधेरा है उपाय तो नहीं, खुदकशी एक अंधेरा है उपाय तो नहीं। खिड़कियां सारी खुली हैं तो हवा क्यों नहीं आती, नीचे सर्दी है बहुत और हवा तुंद है शायद, नीचे सर्दी है बहुत और हवा तुंद है शायद, दूर दरवाजे के बाहर खड़े वो संतरी दोनों, दूर दरवाजे के बाहर खड़े वो संतरी दोनों शाम से आग में बस सूखी हुई टहनियों को झोंक रहे हैं, शाम से आग में बस सूखी हुई टहनियों को झोंक रहे हैं, मेरी आंखों से वो सूखा हुआ ढांचा नहीं गिरता। नाउ इज रेफरिंग टू द थ्री इमेजेस दैट ही हैज सीन, द ओल्ड एज, सिकनेस एंड डेथ। मेरी आंखों से वो सूखा हुआ ढांचा नहीं गिरता, जिस्म ही जिस्म तो था रूह कहाँ थी उसमें, जिस्म ही जिस्म तो था रूह कहाँ थी उसमें, कोर था उसको या तपेदिक था, कोर था उसको तपेदिक था, न जाने क्या था, या बुढ़ापा ही था शायद, या बुढ़ापा ही था शायद, पसलियां सूखे हुए केकरों के शाखचे जैसे, पसलियां सूखे हुए केकरों के शाखचे जैसे, रथ पे जाते हुए देखा था, रथ पे जाते हुए देखा था चट्टानों से उधर, अपनी लाठी पे गिरे पेड़ की मानिंद खड़ा था, अपने लाठी पे गिरे पेड़ की मानिंद खड़ा था। फिर यकायक ये हुआ सारथी रोक नहीं पाया था, फिर यकायक ये हुआ सारथी रोक नहीं पाया था, मुजोर समय की चापें, मुजोर समय की चापें, रथ के पहिए की तले तले देखा तड़प कर उसे ठंडा होते, रथ के पहिए के तले देखा तड़प कर उसे ठंडा होते, खुदकुशी थी या समर्पण था, खुदकुशी थी या समर्पण था, वो दुर्घटना थी क्या था। सब्ज शादाब दरख्तों के वजूद, सब्ज शादाब दरख्तों के वजूद अपने मौसम में तो बिन मांगे भी फल देते हैं, अपने मौसम में तो बिन मांगे भी फल देते हैं, सूख जाते हैं तो सब काट के इस आग में ही झोंक दिए जाते हैं। इज रेफरिंग टू डेथ, टिल वी आर फ्रूटफुल टू दिस सोसाइटी एंड इन दिस वर्ल्ड, वी आर फ्रूटफुल इन सम वे, बट देन एट द एंड वी आर यूजलेस, वी आर लेफ्ट ऑन द बर्निंग फायर। सब शादाब दरख्तों के वजूद अपने मौसम में तो बिन मांगे भी फल देते हैं, सूख जाते हैं तो सब काट के इस आग में ही झोंक दिए जाते हैं। जैसे दरवाजे ने आमाल के दो फरिश्ते, जैसे दरवाजे पे आमाल के दो फरिश्ते, ही इज रेफरिंग टू द सेंट्रीज, जैसे दरवाजों पे आमाल के दो फरिश्ते शाम से आग में बस सूखी हुई टहनियों को झोंक रहे हैं, शाम से आग में बस सूखी हुई टहनियों को झोंक रहे हैं। शुक्रिया।